हारोनिया ये बेचारी माजूर हैं, पाँव से चल नहीं सकती हैं, इनको सागर पिलाया गया है। और इनके वास्ते हम लोगों ने जो छोटी छोटी मेहनत की है, ये इनके सामने है। आपको औलाद वगैरह भी है? नहीं, कोई नहीं। बच्चा वगैरह नहीं है? औलाद नहीं। फिर इनका जरिया माश हाँ भाई लोग हैं। ठीक है, तो ज़कात फाउंडेशन जाने से कुछ पैसा भी आपको है, आप इसको रखिए और जो ज़रूरत होगी पूरी कीजिएगा। चलिए ठीक सर।